अरे तुझ्यासाठी बनून ना मजनू मागा झाले टिंग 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 स्टार्ट हाँ चलो लाड़ो get down चलो get back ये कौन सा लैंग्वेज आता है आपको? मुझे पता नहीं। वैसे हो कहाँ से आप? मैं नेपाल से हूँ। कहाँ से? नेपाल। कहाँ नेपाल से? सिंधुपाल चौक। मैं बीरगंज। बीरगंज। तो क्या कहते? कुल्लू मनाली पहली बार या पहले भी आ चुके हो? पहली बार फर्स्ट टाइम। एडवेंचर एक्टिविटी अभी तक क्या क्या की है? फर्स्ट और बंजी जंपिंग ट्राई किए ना हमने, वाटर कोचिंग भी किया है ना, यही किया है बस। कभी भी टाइम मिले, कभी भी कुछ भी एडवेंचर एक्टिविटी मिले तो छोड़ना मत, क्योंकि लाइफ में दोबारा कभी नहीं मिलता, ठीक है। और सबसे मेन बात है आज की डेट में टाइम नहीं मिलता है, मिलता है सब कुछ करने को टाइम नहीं मिलता है। ऑडियो क्या भैया वीडियो? बिना ऑडियो का कैसा वीडियो? एक काय पाणी पाहिजे का तुला? पाणी पाहिजे काय? त्याच्या मागून पाणी का? घे ना। पानी कैसा है? गर्म है ना?
अभी अभी गीजर से निकल गया। अरे गीजर ऑन करके रखा था मैंने। और डालो। ऐसा करो ना, तुम सब मिलके इसको पानी में डालो। ये गीला इसको डालना नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ भैया, ये क्या है? बस सिपिंग का है। पानी में जा सकते हैं भैया? नहीं जा सकते क्योंकि पानी इतना गहरा नहीं है और जो स्टोन्स है ना वो बहुत ही स्लिपरी है, तो आप उस खड़े नहीं हो पाओगे, आप गिरते जाके चोट लगेगा आपको। लास्ट में एंड में। नहीं, नो प्रॉब्लम, आपके रिस्क पे आप जाना चाहते हो तो नो प्रॉब्लम, मुझे कुछ नहीं। बट मेरा बताना फर्ज है कि कुछ भी हो सकता है। अरे कहीं नहीं हो। लास्ट में जैसे एंडी पॉइंट पहुँचेगी, अभी उनको तो बड़ा टाइम लगेगा, हम पहले पहुँच जाएंगे। तो उसमें क्या होगा, मैं इसलिए आपको जल्दी ले जा रहा हूँ ना, पहले निकाला ताकि आपको बाद में ATM भी जाना पड़ेगा इधर उधर, इसलिए उधर ही है लास्ट जहाँ एंड है ना अपना। ATM गाड़ी यहाँ पर है। गाड़ी तो है ना, गाड़ी तो आएगा ना, तो दिखा दो हमको। शिवाजी महाराज Okay, team, come on, get down, get down! Okay, come on, get back, get back, get back! महाराष्ट्र कौन सी जगह से आप लोग? कोल्हापुर, सांगली। सांगली। उधर नहीं किया राफ्टिंग? उधर कोलाड में? कोलाड कर्नाटका में किया, कोलाड में नहीं किया? कुंडालिका रिवर, कोलाड उधर भी है ना, अच्छा उधर भी। चलो रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। आता विषय भावानो, विषय बघा विषय। Team, get down, get down, get down. Okay, get back, get back, get back, get back, get back. Get back. भाई अंदर भी खरीदना पड़ेगा आप। पानी तो भैया दी बस Up down. No, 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 up down.
अभी यहाँ पर धेरै भन्दाखेरि एक दो दिन वीडियो कर Okay team, get down, get down. Okay, get back, get back, get back. आता मग येते जानेवारी मध्ये यायला अगर वैसा ट्रिप होगा तो यहाँ पर आप लोगों को कंपनी की तरफ से ड्रेस प्रोवाइड होता है, वेट सूट, जो आपकी बॉडी को गर्म रखता है। Get down, get down, get down. Get down, get down. Okay, get back. काय रे काय पाहिजे तुला वडापाव पाहिजे काय बड़ा अच्छा है यार वड़ा पाव बहुत टेस्टी है बाकी कुछ विसल पाव अच्छा नहीं है विसल पाव क्या बोलते हैं उसको वो अच्छा नहीं हाँ वो अच्छा नहीं लगा उससे अच्छा तो वड़ा पाव अच्छा है ओके टीम जो लस्सी कस के हाँ ओके टीम get down get down get down get down कितना किलोमीटर आ गए बस स्टॉप थोड़ा सा ही है एक रैपिड है लास्ट उसके बाद कितना डिस्टेंस कितना होगा टोटल हमारा 9 किलोमीटर का है 9 किलोमीटर यस ए मराठी सॉन्ग सुनाओ ना चलेगा झिंगट नहीं आता है अंगात होला धडधड लाली घरावर आली अंगात तिची मागा झाली आणि अधीर झालो या अरे तुझ्यासाठी बनून ना मजनू मागा आलो या झाले झिंग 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 मुंबई में ना सिटी में चुप वो बड़े बड़े ढोल बजाते ना लड़कियां क्या बजाती है यार
क्या किया इसने? क्या किया इसने? हाँ भाई, क्या किया इसने? इसकी मम्मी जब हमें इंट्रोड्यूस करवा रही थी ना, तो ये बोल रही थी मम्मी इसकी ये बहुत सीधा है, तो सामान लेना। अभी ये हमें बेच के आ जाएगा। गौर से देखिए इस चेहरे को, यही है वो शख्स। हाँ? यही है वो चेहरा। Get down! Get down! Get down! Okay, get back! Get back! Get back! Get back! विश्वास बसणार की पोरगावचं सज्जन आहे. माताचे वाक्य बोलणं ना सगळ्या नावून पाणी घालून पुढे काढायचं. बोललेलं शिवाय शिवाय सगळ्यांना पहिल्यांदा अशी लोक असतात बिअरच्या बाटल्या आणि लेन्स पाकिट Guys, ATM closed. ATM बंद है. ATM बंद है.
अरे आपके पास बाइक होगा? हाँ बाइक बुक सब बाइक कार जेब में लेके घूमूंगा मैं, है ना। जैसे तुम बोलोगे मैं निकालूंगा, जादू है। अभी आप लोगों को कितने जो साथ में अभी राफ्टिंग करने आए ना, आप लोग कितने लोग हैं टोटल? अभी 400। नहीं अभी 50-60 है। क्योंकि अलग अलग जगह पे गए हो ना सब लोग ना, अभी 50-60 50-60 लोग हो ना। तो मुझे लगता है अगला ग्रुप भी आपका ही मेरे साथ ही आएगा। तो अगर मैं यहाँ से निकल जाऊँ तो वेट करना आप लोगों ने, जैसे अगला ग्रुप के साथ आऊँगा फिर साथ में वीडियो। अभी जाएंगे ना हम लोग। हाँ भाई लोग इधर से उतरो और बोट को खींचो आगे, चलो उधर जाके लेंगे ना। हाँ खींचते हुए आप वीडियो। इधर से खींचो नहीं। हाँ तो वीडियो पे चलाएंगे ना, तभी तो जाओ ना, खींचो बोट को। भैया ये उधर भैया इसको पंचर कर दिया, देख लो पंचर कर दिया इसको। पीछे का सुई लेके घूम रहा था क्या भाई? ए चलना, ए रुको रे, रुको रुको, ऐसे नहीं ऐसे नहीं ऐसे नहीं, फ्रंट को आगे करो ना, ऐसे नहीं, अरे ऐसे नहीं रे, ए अरे ऐसे नहीं रे, ए थाम रे, थाम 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 थाम, आगे से पकड़ो, आप खींचो उधर को, खींचो खींचो, अबे उधर, उधर उधर को खींचो। अरे खींचना, खींचना